अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू शाह लतीफ पब्लिक स्कूल मकली ऑनलाइन क्लासेस। आई होप यू आर फाइन। आई एम योर साइंस टीचर एंड वी आर मूविंग टुवर्ड्स अवर नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज़ यूनिट टू, द एनिमल वर्ल्ड। एज इट इज़ ऑब्वियस दैट आवर फर्स्ट चैप्टर इज़ कम्प्लीटेड अलॉन्ग विद द लास्ट टॉपिक यूरिनरी सिस्टम, एंड वी विल कम्प्लीट द वर्क इन योर फेयर कॉपीज व्हेन यू विल कम स्कूल रेगुलरली। सो मूविंग टुवर्ड्स द वेरी फर्स्ट टॉपिक इन द सेकेंड चैप्टर, दैट इज़ Why classification? Let me clear first the word classification in this unit. Classify means to group things according to similar or different features, that is structures, that they share. Science of classification is called taxonomy. Classification meaning darjabandi. It is the arrangement and categorizing things or animal or plants in groups or system according to their similarities and dissimilarities. Or simply we can say that act or process of classifying things on the basis of their characteristics or features. Now, let's discuss about the question, why classification? It could be used to identify the organisms, their similarities, their dissimilarities. As you know very well that in science we study about everything around us, including ourselves. So it is most difficult to study each and everything separately. Therefore, this is done through classification to make it easier and to talk about them and to study them. Therefore, it is important to study in science. दर्जाबंदी माना कें भी शे के उन मुख्तलिफ़ खासियतुन एक जड़ाई या अलग अलग आदतुन के बुनियाद से उनके अलग ग्रुप में तकसीम करण उनके एक खास नालो जन के क्लासिफिकेशन चेबो है, जिनकी सिंधी में माना दर्जाबंदी है। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल फ्रॉम योर साइंस बुक रिगार्डिंग क्लासिफिकेशन। माय डियर स्टूडेंट्स, द शॉप्स आर एग्जाम्पल ऑफ हाउ दिस मेक्स लाइफ ईजियर। Most shops sell items that have something in common. So there are textile shops that only sell textiles. Here the word textile indicates that this shop only sell a type of cloth or woven fabric. It means naming to anything clarify the function or purpose of that thing. In same way, bookshops just to sell books. I hope this example help you to understand what is classification and why classification is necessary. Now let's move through the example of science. Here we will study about how the scientists have grouped all organisms into different categories. There have been attempts to do this and there will be new attempts in the future. And this is because scientists keep making new discoveries about organisms. Animals are divided into groups according to their structure, features, it means their physical makeup. So at first animals are divided into vertebrates and invertebrates. Vertebrates mana ue janwar jinke reedh di hadi hundi hai. Kirange var aap jee sakje to inanke. And invertebrates matlab ue janwar या वे जानदार जेके जिनके रीढ़ की हड्डी न हो या बगैर किरंगे वारा चई सकजे तो इनन के। फॉर फर्दर क्लेरिफिकेशन, वर्टिब्रेट्स आर एनिमल्स दैट हैव बैकबोन और स्पाइनल कॉलम। इनवर्टिब्रेट्स आर एनिमल्स दैट डू नॉट हैव स्पाइनल कॉलम। इनवर्टिब्रेट्स एंड वर्टिब्रेट्स हेयर आर फर्दर डिवाइडेड इंटू सेपरेट ग्रुप ड्यू टू दियर डिसिमिलरिटी। वर्टिब्रेट्स आर डिवाइडेड इंटू five classes, namely mammals, reptiles, birds, fish and amphibians. मतलब त इते वर्टिब्रेट्स के मजीद क्लासिफाई कयो वियो आहे पंज मुख़्तलिफ़ ग्रुप्स में, जंहिंमें मैमल्स यानी खीरींदड़ जानवर जीअं गऊं थी वई, रेप्टाइल्स यानी रड़ियूं पाईंदड़ जानवर जीअं नांग या वाघू, बर्ड्स, फिश एंड एम्फीबियंस। एम्फीबियंस वे जानवर होंदा आहिनि जेके ज़मीन तोड़े पाणी ॿिन्ही जाइनि ते रही सघनि था, जीअं डेडर जेको पाणी में बि रहंदो आहे ऐं ज़मीन ते बि। उन्हनि सभिनी जानवरनि खे अलॻि अलॻि हिकु मखसूस नाले जी बुनियाद ते
जी दर्जाबंदी करण में आसानी थे तवी सको तेन जानदार जो दर्जो एक ही आए छोजो सब वर्टिब्रेट्स पर अगत हली कुछ न कुछ अलग अलग खासियतूँ जी त को जमीन से जिंदा रही सके तो को पानी में न को जानदार पानी में जिंदा रही सके तो जमीन से न जडे त कई जानदार जमीन ही पानी बिन्हीं में जिंदा रही सकन था। ठीक इनवर्टिब्रेट्स के पढ़ू हाँ असा इनवर्टिब्रेट्स जेके बगैर किरंगे वाला हूँ दीज आर डिवाइडेड इंटू सिक्स क्लासेस आर्थ्रोपोड्स वर्म्स मोलस्कस स्पॉन्जेस नाइडेरियंस एंड इकाइनोड। डियर स्टूडेंट्स यू विल फर्दर स्टडी इन कमिंग टॉपिक अबाउट दिस इंशाल्लाह। ओके देन हैव अ ब्लेस्ड डे टेक केयर अल्लाह हाफिज़।